हाय फ्रेंड्स, एक 13 प्रो मैक्स है हमारे पास। देख सकते हैं इसका डिस्प्ले फुल वाइट हो गया। ये अपडेट करने से आता वाइट डिस्प्ले, ग्रीन डिस्प्ले 13 सीरीज में, 14 सीरीज में। कस्टमर ऑलरेडी कहीं रिपेयर को दिए थे कहते, देख सकते हैं आप पूरा डिस्टर्ब करे हुआ है। ये नहीं होता, डिस्प्ले चेंज करना पड़ता बोले कस्टमर को, लेकिन हम यही डिस्प्ले पे रिपेयर करके बताएंगे आपको। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, आईफोन 13 प्रो मैक्स हम रिपेयर कर दिए वही डिस्प्ले में। डिस्प्ले चेंज करने की जरूरत नहीं पड़ी। अगर आपके पास भी अपडेट करने से 13 सीरीज में या 14 सीरीज में व्हाइट डिस्प्ले या ग्रीन डिस्प्ले हो गया तो हमारे से कॉन्टैक्ट कीजिए। हम आपको 1 आवर में आपकी डिस्प्ले रेडी करके दे देंगे। थैंक यू।